हेलो एवरीबॉडी, वेलकम एट अभिमन्यू आईएएस, द लीडर इन द प्रिपरेशन फॉर द यूपीएससी एंड स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशंस व्हिच हैज सो फार प्रोड्यूस्ड मोर देन 2200 सिलेक्शंस इन ए टाइम स्पैन ऑफ जस्ट 23 इयर्स। मेरा नाम डॉक्टर एचएस सिद्धू है। मैं अभिमन्यू आईएएस में इंडियन इकोनॉमी एंड इंटरनेशनल रिलेशंस टीच करता हूँ। आई हैव बीन मेंटोरिंग द यूपीएससी एंड स्टेट सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स फॉर मोर देन 15 years and I have authored many books also for the preparation of the civil services examinations. Before moving ahead, let me share an important piece of information with you. At Abhimanyu IAS, we are commencing fresh batches for the preparation of the UPSC and state civil services preliminary and main examinations targeting 2023 and 24. This will be a one-year course which will be available through offline and online mode. We are providing a 7 days pre-trial class also. If you want to join, you may click on the link given on the description. So, अभिमन्यु आईएएस में हमने issues and analysis को लेकर के एक बहुत ही valuable series start की है. Under this particular series, we discuss those topics related with the current issues which are considered very much important for the purpose of the UPSC and state civil services preliminary and main examinations. Aaj jo topic maine discussion ke liye select kiya hai, that is related with the international relations, and the name of the topic is India's diplomatic doctrine. So aaj ke is topic mein hum basically do important questions को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, उनके आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे. वन क्वेश्चन इज दैट इज इंडिया स्टिल ए नॉन अलाइंड कंट्री, एंड द सेकेंड क्वेश्चन इज दैट द रेलिवेंस ऑफ द करंट फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया इन द प्रेजेंट सिनेरियो. सो दीज आर द टू इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, द आंसर टू विच वी विल ट्राई टू फाइंड इन टूडेज डिस्कशन. ओके, सो अबाउट दिस लेक्चर we will try to answer two questions, whether India is non-aligned or multi-aligned today. Second, what is the relevance of India's foreign policy in the contemporary context? Are we on the right track? So these are the two important questions, the answer to which we will try to find in today's lecture. Okay. So seeing India's past behavior during the era of Cold War between the US and the USSR, India has been branded as a non-aligned country. Okay? क्योंकि जब 1992-3 से पहले, USSR की disintegration से पहले और Second World War के बाद, US and USSR के बीच very intense Cold War was going on, and during that period, in that phase, so India was a big advocate of the non-alignment. So that is why India ki jo branding hai us samay se wo kuch aisi hogi ki India is a non-aligned country. So ab hamare samne ye hai ki kya Bharat aaj bhi non-aligned hai. So today the world has changed, so the question arises. Kyunki aaj duniya badal chuki hai, world order mein bahut sari nayi changes aa rahi hain. So that is why आज ये question relevant बनता है. Okay. So actually in the present scenario of Russia-Ukraine war, deepening enmity between Russia and the West, widening differences between China and the US and more में, जैसे हम कह सकते हैं कि US अब काफ़ी active हो गया है इंडो पैसिफिक रीजन में, क्वाड की फॉर्मेशन हुई है, इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क फॉर प्रॉस्पेरिटी की फॉर्मेशन हुई है, अब मालाबार एक्सरसाइजेस चल रही हैं, और भारत और इंडिया के बीच में जैसे एक मिलिट्री एक्सरसाइज उत्तराखंड में अक्टूबर में होने जा रही है, एंड I2U2 समिट है जो वो भी नेगोशिएशन अब स्टार्ट हुई हैं I2U2 वाली. So that is why in the wake of all this, we are seeing that so many things are happening near India, or we can say around India. So that is why India has chosen to pursue a unique stance in its foreign policy, which is known as Modi Doctrine. So that is why aaj India ne apni foreign policy mein ek shift
यू कैन से किया है, और वो जो शिफ्ट है, वो जो एक नया स्टांस हमने जो आज अडॉप्ट किया है हमारी फॉरेन पॉलिसी में, उसको हम मोदी डॉक्ट्रिन बोलते हैं। सो टुडे इंडिया हैज़ अज्यूम्ड द प्रेसिडेंसी ऑफ SCO, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ए ग्रुप कंप्राइजिंग 9 मेंबर्स इंक्लूडिंग रशिया, चाइना, ईरान, पाकिस्तान, इंडिया एंड 4 कंट्रीज ऑफ द सेंट्रल एशिया। सो दिस इज़ ए 9 मेंबर ग्रुप। यू माइट बी नोइंग दैट ईरान हैज़ रिसेंटली ज्वाइंड दिस SCO एज ए मेंबर। ओके, सो इट इज़ ए 9 मेंबर ग्रुप एंड नाउ इंडिया हैज़ अज्यूम्ड द प्रेजिडेंसी, रिवॉल्विंग प्रेजिडेंसी ऑफ दिस ग्रुप, एंड इट इज़ अज्यूम्ड द प्रेजिडेंसी, सॉरी, एंड इंडिया इज़ अज्यूमिंग द प्रेजिडेंसी ऑफ G20 आल्सो इन दिसंबर 2022। ओके, सो SCO की प्रेजिडेंसी अभी इंडिया के पास आ चुकी है और दिसंबर 2022 में भारत G20 की प्रेजिडेंसी भी भारत के पास आ जाएगी। सो G20 इज़ आल्सो एन इम्पॉर्टेंट ग्रुप एंड शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन इज़ आल्सो एन इम्पॉर्टेंट ग्रुप। सो अगर इंडिया के पास इन दोनों ग्रुप्स की प्रेसिडेंसी है, सो दैट मीन्स इंडिया की जो वॉइस है दैट विल गेन मोर वेट ऑन द इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म। दैट इज़ व्हाई आई हैव रिटन हेयर दैट देयरफॉर इंडियाज वॉइस वुड बी हर्ड इंटरनेशनली विद एक्स्ट्रा वेट। सो इन द प्रेजेंट कंटेक्स्ट देर इज़ ए रेडिकल चेंज इन इंडियाज फॉरन पॉलिसी वेयर इंडिया इज़ परसुइंग ए कम्प्लीट अल्ट्रेशन ऑफ गोल्स एंड इंटेंशंस ऑफ नॉन अलाइनमेंट। सो आज भारत जो है अपनी फॉरन पॉलिसी में मेजर चेंजेस लेके आ रहा है। ओके, सो एंड भारत है जो वो आज नॉन अलाइनमेंट के गोल्स है जहाँ जो नॉन अलाइनमेंट की इंटेंशंस हैं, भारत आज उससे थोड़ा डेविएट हो रहा है, वो हमें नज़र आ रहा है। दैट इज़ विजिबल। दिस इज़ मोदी डॉक्ट्रिन अंडर विच इंडिया इज़ सीकिंग ए क्लियरली डिफाइंड आइडेंटिटी इंस्टेड ऑफ बीइंग ए कंट्री ग्रेविटेटिंग टुवर्ड्स द US, रशिया और चाइना एट ए डिफरेंट टाइम्स। ओके, सो आज जो मोदी डॉक्ट्रिन के अंडर भारत आज एक आइडेंटिटी के तौर पर, ओके, यू कैन से अपनी रिकॉग्निशन मांग रहा है इंस्टेड ऑफ बीइंग ए कंट्री। ओके, जो एक फुटबॉल की तरह कभी US की तरफ, कभी रशिया की तरफ और कभी चाइना की तरफ हो, ऐसा नहीं। ओके, एंड टुडे वी आर सीकिंग ए क्लियरली डिफाइंड आइडेंटिटी, यू कैन से दैट इज़ देयर टू एस्टैब्लिश इट्स आइडेंटिटी। इंडिया इज़ यूजिंग डिप्लोमेसी टू फुलफिल इट्स इकोनॉमिक एजेंडा अलॉन्ग विद मीटिंग अदर रिक्वायरमेंट्स सच एज। सो अपनी जो आइडेंटिटी को एस्टैब्लिश करने के लिए आज भारत डिप्लोमेटिक एफर्ट्स कर रहा है। ओके, सो बिकॉज भारत का एक इकोनॉमिक एजेंडा भी है, भारत को आइडेंटिटी भी चाहिए और भारत के कुछ अदर कंसर्न्स भी हैं, दैट इज़ द टेररिज्म एंड एनहांसिंग द टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज ऑफ द कंट्री। सो इन द वेक ऑफ ऑल दिस टुडे, ओके, सो इंडिया इज़ ट्राइंग टू एस्टैब्लिश इट्स आइडेंटिटी एंड Modi doctrine is there which is helping India to establish its identity. So India has invited the US military forces to carry out a mega military. So see examples of non-alignment diplomatic doctrine. Okay, so हमने अभी तक ये किया है कि जो हम अब जो हमारी foreign policy में shift आ रहा है उसको आज हम Modi doctrine कहते हैं, और इस Modi doctrine के अंदर भारत अपनी आइडेंटिटी को एस्टैब्लिश करने की कोशिश में है। ओके, सो अब हम ये कह सकते हैं कि जो भारत है, सो क्या वो आज नॉन अलाइंड है या नहीं है। ओके, सो एग्जांपल्स ऑफ इंडियाज नॉन अलाइंड डिप्लोमेटिक डॉक्ट्रिन। ओके, सो ये इसकी कुछ एग्जांपल्स हैं, या हम कह सकते हैं कि आज भारत एक मल्टी अलाइंड कंट्री हो गया है बिकॉज वी आर नॉट नॉन अलाइंड कंट्री नाउ। ओके, सो वी हैव अलाइनमेंट विद द रशिया ऑल्सो, वी हैव अलाइनमेंट विद द US ऑल्सो, वी हैव अलाइनमेंट विद द जापान ऑल्सो, एंड वी हैव अलाइनमेंट विद सम अदर मेजर कंट्रीज लाइक फ्रांस ऑल्सो। सो दैट इज़ वाई आज जो हमारा जो यू कैन से जो नॉन अलाइनमेंट वाला एजेंडा है, आज हम उससे थोड़ा डेविएट होकर के हम आज डिफरेंट कंट्री के साथ डिफरेंट रीजन्स में अपनी अलाइनमेंट जो है वो हम एस्टैब्लिश कर रहे हैं, सो दैट हम अपनी आइडेंटिटी को एस्टैब्लिश कर पाएँ। ओके,
सो एग्जाम्पल्स क्या हैं? पहला, इंडिया हैज़ इन्वाइटेड द US मिलिट्री फोर्सेज टू कैरी आउट ए मेगा मिलिट्री एक्सरसाइज इन उत्तराखंड इन अक्टूबर 2022। सो भारत ने आज चाइना की परवाह ना करते हुए US को इन्वाइट किया है। भारत और US दोनों कंट्री मिलकर अक्टूबर 2022 में भारत के उत्तराखंड स्टेट के अंदर एक वो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज करेंगे। दैट इज़ ए मेगा मिलिट्री एक्सरसाइज विच दे आर गोइंग टू डू। सो दैट मीन्स इंडिया ने आज US को इनवाइट किया है। चाइना जो इसका नेबर है उसके इंटरेस्ट्स को इग्नोर करते हुए, दो चाइना को ये एक्सेप्टेबल नहीं है, बट स्टिल। एंड द सेकेंड एग्जाम्पल विच इज़ देयर, रिसेंटली इंडिया सेंट इट्स सोल्जर्स टू रशिया टू पार्टिसिपेट इन एक्सरसाइज वोस्टोक 2022। सो अभी यू कैन से रिसेंट टाइम में ही रशिया के अंदर एक मिलिट्री एक्सरसाइज हुई थी जिसको हम एक्सरसाइज वोस्टोक 2022 कहते हैं, और भारत ने उसके अंदर पार्टिसिपेशन करने के लिए अपने फोर्सेस को, अपनी जो मिलिट्री पर्सोनल थे उनको वहाँ भेजा था। ओके, सो दो वी नो दैट बिकॉज ऑफ द ऑनगोइंग रिलेशंस बिटवीन द रशिया एंड द US, सो वो तो US को एक्सेप्टेबल तो होगा ही नहीं। ओके, सो दो दिस इन्फूरिएटेड द US, फ्रॉम द एग्जाम्पल्स इट इज़ क्लियर दैट इंडिया डजेंट वॉन्ट टू टाई इट सेल्फ टू एनी पर्टिकुलर कैंप। ओके, सो इससे हमें ये क्लियर तो हो गया है कि भारत किसी भी एक कैंप के साथ अपने आप को टाई करके बांध के रखना नहीं चाहता। ओके, सो दैट इज़ वाई, राइट? सो इंडिया अपने नेशनल इंटरेस्ट्स के अकॉर्डिंग जो भी मूव्स है वो चलता है, राइट? सो कभी भारत रशिया के साथ भी जो मिलिट्री एक्सरसाइज करता है, कभी भारत US के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज करता है, कभी भारत मालाबार एक्सरसाइज करता है। ओके, सो इन द वेक ऑफ ऑल दिस वी कैन से दैट भारत का जो नॉन अलाइंड स्टांस है वो तो मुझे लगता है हम इतना फोर्सफुली नहीं कह सकते कि टुडे इंडिया इज़ ए नॉन अलाइंड कंट्री। एंड यस, इंडिया किसी एक कंट्री के साथ भी आज, या एक किसी यू कैन से पावर ब्लॉक के साथ भी इंडिया आज अलाइंड नहीं है। ओके, सो इंडिया हम देख रहे हैं US, रशिया, ओके, जापान, इधर उधर, सो बहुत सारे कंट्री के साथ आज इंडिया के रिलेशंस हैं। ओके, सो नेक्स्ट, इंडिया रिफ्यूज टू ज्वाइन द वेस्ट इन कंडेमनिंग रशिया फॉर यूक्रेन इवन दो इट मेंट बीइंग इन द सेम कैंप एज चाइना। सो जब रशिया एंड यूक्रेन के बीच में ये जो कॉन्फ्लिक्ट है जो अभी भी चल रहा है, जब इसको लेकर के UN में कुछ रेजोल्यूशंस आए रशिया को यू कैन से कंडेम करने के लिए, तो वहाँ भारत ने अपना इंडिपेंडेंट स्टांस लिया। भारत ने यू कैन से वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ अलाइन नहीं किया फॉर दैट पर्टिकुलर पर्पस। सो बिकॉज इंडिया के रशिया के साथ भी रिलेशंस हैं, सो दैट इटसेल्फ यू कैन से प्रूव्स वेरी फोर्सफुली दैट भारत किसी भी यू कैन से एक ग्रुप के साथ, एक ब्लॉक के साथ भारत जो अलाइंड नहीं है। ओके, सो इन सो दो उसका मैसेज ये गया, क्योंकि जब यूक्रेन के इशू के ऊपर UN के अंदर भारत ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से रशिया की सपोर्ट करनी चाहिए, तो इसका मैसेज तो ये गया कि भारत उस ग्रुप की सपोर्ट कर रहा है जिस ग्रुप में चाइना भी है। ओके, बट भारत को इस चीज़ की परवाह नहीं है। इंडिया डिडेंट फियर द पॉसिबिलिटी ऑफ इकोनॉमिक एक्शंस बाय द वेस्ट, क्योंकि यूजुअली वेस्ट के पास एक जो उनकी जो मॉडस ऑपरेंडी है कि अगर कोई उनकी लाइन पे नहीं चलता, उनको फॉलो नहीं करता, तो उनके पास क्या होता है, दे इम्पोज द इकोनॉमिक सेंक्शंस, इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस ऑन दैट कंट्री, जैसे अभी ईरान पे भी किया था कि चल रहा है, और अभी रशिया पे भी है, ये सब कुछ चल रहा है। सो इन द वेक ऑफ ऑल दिस, बट इंडिया ने जो अपना जो इंडिपेंडेंट स्टांस है उसको बना के रखा, राइट? इंडिया को इस चीज़ की परवाह नहीं है कि वेस्टर्न वर्ल्ड ओके उसके ऊपर कोई इकोनॉमिक एक्शन लेगा। सो इट प्रूव्स इंडियाज डॉक्ट्रिन इज वर्किंग। ओके, सो भारत ने अपना इंडिपेंडेंट स्टांस भी लिया, खुल के लिया, बट स्टिल भारत के वेस्ट के साथ रिलेशंस भी अच्छे हैं। सो ये अपने आप में इस चीज़ को प्रूव करता है कि इंडिया का जो मोदी डॉक्ट्रिन है दैट इज़ वर्किंग एंड दैट इज़ बीरिंग द फ्रूट्स।
So that's the point here. So, and moreover, India has been successful in incurring reputational loss to China's BRI by remaining an all-time vocal in criticizing it. See, जो गलत है गलत है, भारत उसको खुल के गलत कहता है, जो भारत के नेशनल इंटरेस्ट को हार्म करता है, सो भारत उसके अगेंस्ट है. दो वो कोई कितनी भी बड़ी पावर ना हो, वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट आज मिलिट्री पावर है जो चाइना है, राइट. दो वो कितनी भी बड़ी पावर ना हो, भारत को इस चीज़ की परवाह नहीं है इस मैटर में. सो दैट इज़ वाई जब BRI की बात आई तो BRI बिकॉज इंडिया की जो सॉवरेनिटी को वायोलेट करता है, क्योंकि ये पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर जो इंडिया की टेरिटरी है उसके बीच में से पास होता है. सो दैट इज़ वाई इन द वेक ऑफ दैट, राइट, भारत ने, दो चाइना इज़ देयर इन दैट, चाइना इज़ वेरी पावरफुल एंड वी आर हैविंग नॉट गुड रिलेशंस विद चाइना, वी आर हैविंग सम डिस्प्यूट्स आल्सो विद चाइना इन द पास्ट, आल्सो वी हैव फॉट ए फुल फ्लेज्ड वॉर विद चाइना, बट स्टिल इंडिया को इस बात का फियर नहीं है. इंडिया ने एवरी टाइम वोकल रह करके पाकिस्तान के BRI को क्रिटिसाइज़ किया, राइट, और इट इज़ द रिज़ल्ट ऑफ दैट क्रिटिसिज्म ओनली दैट टूडे द BRI हैज़ यू कैन से लॉस्ट इट्स रेपुटेशन. यू नो इंडिया हैज़ इट्स ओन ऑब्जेक्शंस टू द BRI एंड इंडियाज प्रेजेंट स्टांस इज जस्टिफाइड. क्या आज हम इंडिया के इस स्टांस को फिर जस्टिफाई करते हैं? दिस इज़ द क्वेश्चन नाउ. या क्या हमारी आज की जो पॉलिसी है वो रेलिवेंट है, या कहाँ तक रेलिवेंट है? इसमें क्या है बेटा कि इंडिया इज़ नाउ ड्रिवन बाय सेल्फ इंटरेस्ट एंड नीड ऑफ द आर मोटिवेशंस इंस्टेड ऑफ प्रैक्टिसिंग नॉन अलाइनमेंट फॉर आइडियोलॉजिकल रीजंस. सो सी, बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आज हम सिर्फ आइडियोलॉजी रीज़न को लेकर के ही नॉन अलाइन मूवमेंट के सपोर्टर नहीं हैं. ओके, वो एक ज़माना था जब हमारी एक आइडियोलॉजी थी कि वी विल नॉट रेस्ट्रिक्ट आर ऑप्शंस बाय टाइंग आर सेल्फ विद वन ऑफ द पावर ब्लॉक्स, दैट इज़ ईदर द US और द USSR. बट आज ऐसा नहीं है. इंडिया अपने सेल्फ इंटरेस्ट और जो समय की ज़रूरत है, राइट, सो उसको लेकर के आज इंडिया अपने डिसीजंस ले रहा है, राइट. सो इंडिया हैज़ बिकम वेरी, यू कैन से, प्रैग्मेटिक इन इट्स अप्रोच, वेरी प्रैक्टिकल इन इट्स अप्रोच टुडे. वो जो आइडियोलॉजिकल रीज़न की वजह से अब हम नॉन अलाइनमेंट के साथ जुड़े नहीं रह सकते. सो सी, और भी कंट्रीज़ ऐसा करते हैं जैसे भारत कर रहा है, अपने नेशनल इंटरेस्ट को यू कैन से सर्व करने के लिए भारत अपने अकॉर्डिंग डिसीजन लेता है समय के अनुसार. सो और भी कंट्री लेते हैं, जैसे अभी US ने, दो US इज़ ए गुड फ्रेंड ऑफ इंडिया टुडे, ओके, US एंड इंडिया जो है मालाबार एक्सरसाइज में हैं, क्वाड में हैं, इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क में हैं, एंड ये जो I2U2 है आज, ये दोनों कंट्री उसमें भी हैं. ओके, बोथ कंट्रीज़ आर हैविंग गुड रिलेशंस. ओके, एंड बोथ कंट्रीज़ को चाइना के साथ आज एक प्रॉब्लम भी है. सो दैट इज़ वाई इन द वेक ऑफ ऑल दिस वी कैन सी दैट US ने अपने इंटरेस्ट को लेकर के, ओके, इंडिया के इंटरेस्ट को इग्नोर करते हुए अभी चाइना के साथ एक $450 million की डील की है पाकिस्तान को F-16 सप्लाई करने के लिए, फाइटर जेट्स हैं जो वो सप्लाई करने के लिए. द US डिडंट केयर फॉर इंडियाज़ इंटरेस्ट वाइल डूइंग द डील. सो US ने ऐसा कोई देखा नहीं कि भारत और पाकिस्तान दोनों के बीच में रिलेशन ठीक नहीं है, दोनों एक दूसरे के एनिमीज़ हैं, दोनों के बीच में कश्मीर को लेकर के एक बहुत, यू कैन से, डीप फॉल्ट लाइन एग्जिस्ट करती है, दोनों पास्ट में वॉर्स भी लड़ चुके हैं, और अभी अगर पाकिस्तान को ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जाता है, पाकिस्तान चाइना का भी मित्र है, सो दैट में हार्म इंडियाज़ इंटरेस्ट. US ने इस चीज़ को की परवाह नहीं की, जस्ट आई थिंक US वॉन्ट्स टू रिड्यूस द डिपेंडेंस ऑफ पाकिस्तान ऑन चाइना. सो दैट इज़ वाई परहैप्स US ने ये वाली मूव चली है. ओके, सो लिक, बट इट इज़ वेरी मच क्लियर कि US ने भारत से पूछा भी नहीं, भारत के इंटरेस्ट को भी इग्नोर करके
करते हुए ये वाली डील है जो वो फाइनल की है। सो अगर US ऐसा कर सकता है तो भारत क्यों नहीं अपने इंटरेस्ट को लेकर के राइट जो यू कैन से कोई मूव चल सकता है ना। सो नेक्स्ट, चाइना इज़ द सेकेंड मोस्ट पावरफुल स्टेट इन मिलिट्री टर्म्स आफ्टर द US। इंडिया की जो मॉडर्न जो मोदी डॉक्ट्रिन है उसकी रेलिवेंस इस वजह से भी बनती है कि हम देखते हैं कि आज जो चाइना है दैट इज़ द सेकेंड मोस्ट पावरफुल स्टेट इन द मिलिट्री टर्म्स आफ्टर द US। सो इट इज़ इनएविटेबल फॉर इंडिया टू मेक इट्स इन्फ्लुएंस इन द वर्ल्ड थ्रू डिप्लोमेटिक मीन्स एंड चूज इट टू डील विद चाइना। सो दैट इज़ वाई आज ये इंडिया की एक ज़रूरत है, मजबूरी है कि आज जो भारत है राइट वो अपना इन्फ्लुएंस यू कैन से उसको एक्सटेंड करे, उसको डीपन करे राइट, उसको और मजबूत करे ओके वर्ल्ड में, सो दैट वो डिप्लोमेटिक मीन्स के थ्रू चाइना के साथ डील कर सके ओके जो यू कैन से जो चाइना का जो प्रेशर है इंडिया के ऊपर राइट, सो उस प्रेशर को वो थोड़ा यू कैन से रिलैक्स कर सके विद दैट पर्पस। सो दैट इज़ वाई इन द वेक ऑफ दैट आल्सो वी कैन सी दैट मोदी डॉक्ट्रिन इज जस्टिफाइड। सिमिलरली चाइना इज़ लेस अग्रेसिव टू चाइना सीइंग इंडियाज़ इन्फ्लुएंस इन द वेस्ट, क्योंकि इंडिया की जो मोदी डॉक्ट्रिन है जिसकी वजह से आज भारत यू कैन से वेस्टर्न वर्ल्ड में भारत की रेपुटेशन काफ़ी अच्छी है, गुडविल काफ़ी अच्छी है। सो परहैप्स दिस इज़ वन ऑफ द रीजंस दैट व्हाई इंडिया इज़ लेस अग्रेसिव इन व्हाई चाइना इज़ लेस अग्रेसिव इन केस ऑफ इंडिया ओके, बिकॉज भारत का इन्फ्लुएंस वेस्टर्न वर्ल्ड में ज़्यादा है। सो चाइना डजंट वॉन्ट टू बी ट्रीटेड एट पार विद रशिया एंड आइसोलेटेड बाई द वेस्ट, क्योंकि अगर चाइना भारत के साथ कुछ ऐसा कुछ करता है या कोई वॉर पे जाने के बारे में सोचता है या वॉर स्टार्ट करता है, सो वेस्टर्न वर्ल्ड ऑब्वियसली विल इम्पोज रिस्ट्रिक्शंस ऑन चाइना आल्सो, जस्ट इन द सेम वे द वेस्टर्न वर्ल्ड हैज़ पुट रिस्ट्रिक्शंस ऑन रशिया इन द वेक ऑफ दिस रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट। एंड चाइना समझदार है इस मैटर में, वो देखता है कि अगर कुछ ऐसा होता है सो देन वो चाइना दैट विल बी ए बिग ब्लो टू चाइना वी कैन से चाइनाज इकॉनमी जो है दैट विल बी वेरी सीवियरली अफेक्टेड बाय दैट एक्शन। सो देयर फोर चाइना इज़ लेस अग्रेसिव एंड इट इज़ ड्यू टू द मोदी डॉक्ट्रिन है। सो द नाउ द कंक्लूजन, हम अब इसको कंक्लूड करते हैं। सी डिप्लोमेटिक डॉक्ट्रिन है जो या किसी कंट्री की जो डिप्लोमेसी है वो कितनी इफेक्टिव है, इफ़ेक्टिव है भी या नहीं ठीक। सो उसका जो टेस्ट होता है वो क्या है, द एबिलिटी टू अवॉइड वार्स एंड एनेबल ए कंट्री टू फोकस ऑन सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट ओके। सो यही टेस्ट है किसी कंट्री की डिप्लोमेसी का कि हम कहाँ तक वार से अवॉइड कर सकते हैं, हम कहाँ तक अपने इश्यूज को यू कैन से जो नॉन वायलेंट मीन्स के ज़रिए हम रिजॉल्व करने के कैपेबल हैं। सो वही हमारी डिप्लोमेसी का एक टेस्ट होता है ओके। सो भारत इस टेस्ट में सक्सेसफुल है, पास है। सो इंडियाज एनहांस्ड डिप्लोमेटिक प्रेस्टिज हेल्प्स इंडिया अचीव दिस पर्पस, द डॉक्ट्रिन इज वर्थ फाइल। सो भारत ऐसा करने में कैपेबल है ओके, सक्सेसफुल रहा है। सो दैट इज़ वाई हम ये कहेंगे कि भारत का जो मोदी डॉक्ट्रिन है दैट इज़ सक्सेसफुल एंड दैट इज़ वर्थ वाइल इन टूडेज सिनेरियो ओके। सो टू कंक्लूड, दो न्यू दिल्ली इज़ ट्राइंग टू कीप इन बैलेंस, प्लेइंग द बैलेंस गेम इज़ नॉट ऑलवेज इजी इन दिस वर्ल्ड ओके। सो ऑल द बेस्ट, दिस वॉज ऑल अबाउट द टूडेज लेक्चर, थैंक यू वेरी मच, विल सी यू अगेन with a new topic. Thank you again.